तो विज्ञान ने क्या किया, देखा कि हम जमाई क्यों लेते हैं। ये दिमाग गर्म हो जाता है, जब ये गर्म हो जाता है तो इसको ऑक्सीजन चाहिए भरपूर ठंडा करने के लिए, और जब हम जोर से जमाई लेंगे तो ये ठंडा हो जाएगा। जब ये ठंडा हो जाएगा तो हम ठीक से सोच पाएंगे, ठीक है, और ज्यादा से ज्यादा ऑक्सीजन लेंगे हम। अब आप कहते हैं कि जरूरी क्यों है? जरूरी इसलिए है कि इसको ठंडा करना है, और जो लंग्स का एक्सपेंशन होगा, जो ब्लॉकेज होंगे, एयर ब्लॉक हो गई होगी, वो भी खुल जाएगी। तीसरा, संक्रमण क्यों है? हम 10 लोग बैठे हैं, मैंने जम के जमाई ली, कार्बन डाइऑक्साइड निकली, अगले को ऑक्सीजन की कमी हुई कि नहीं हुई? क्यों जी, कमी हुई, ऑक्सीजन की कमी हुई। जब ऑक्सीजन की कमी हुई तो उसने भी जम के जमाई ली। तीसरा बैठा है, खूब कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकल रही है, ऑक्सीजन कम हो रही है, तो उसने जम के जमा ली। तो फैल गई कि नहीं फैल गई? ये साइंस, ये डे टू डे एक्सपीरियंस वाली साइंस है, जो बच्चों को हमें बताना है, जो जरूरी है। अब मैं कहूं आपसे, आप सोते क्यों हैं? नहीं सो तो कैसा रहेगा? बिना सोए काम चल जाएगा? क्यों सोते हैं? ये साइंस है। हम क्यों सोते हैं? इसलिए सोते हैं कि जब हम कुछ खाना खाते हैं तो पेट में गार्बेज होता है, वो निकल जाता है नेचुरल तरीके से। जब हमारा दिमाग 10,000 बिलियन इंस्ट्रक्शन पर सेकेंड, बिलियन समझ रहे हैं, 10,000 बिलियन इंस्ट्रक्शन जिसकी कैपेसिटी है पर सेकेंड, 1 सेकेंड में इतने इंस्ट्रक्शन रिसीव कर सकता है और दे सकता है। और जो तुम्हारा कंप्यूटर है उसकी 25 मिलियन सिर्फ कैपेसिटी है। इतने इंस्ट्रक्शन जो रिसीव करता है और देता है, तो वहां कुछ गार्बेज भी होगा। गार्बेज होगा कि नहीं होगा? कोई फ्लूइड होगा, गार्बेज होगा, और वो वेव्स होंगी, गार्बेज की वेव्स बनेगी, और जब हम नेचुरल वे में रहते हैं तो धीरे धीरे निकलती रहती हैं। जब गार्बेज ज्यादा इकट्ठा हो जाएगा तो हमें नींद की जरूरत होती है। जब हम नींद लेंगे तो न्यूरॉन्स की जो विड्थ, चैनल्स हैं, जो न्यूरॉन्स के जो चैनल्स हैं, उसकी विड्थ डबल हो जाती है, और 5 घंटे में हम अपने आप को फ्रेश महसूस करने लगते हैं। फ्रेश महसूस करने लगते हैं 5 घंटे में कि हम फ्रेश हो गए। इस साइंस की जरूरत है। हम बाथरूम में जानते हैं, हम रॉक स्टार बन जाते हैं, गाना गाते हैं। गाते हैं कि नहीं गाते हैं? कितने लोग गाते हैं? सभी लोग गाते हैं, गुनगुनाते हैं। क्यों? ये भी तो साइंस है। क्या साइंस है? मैं बात कर रहा हूं डेली लाइफ एक्सपीरियंस। क्या साइंस हो सकती है? हम वी फील रिलैक्स। क्या होता है कि जब हम रिलैक्स फील करते हैं तो डोपामिन हार्मोन्स होता है, और वो हार्मोन निकलने लगता है, और जब हम रिलैक्स फील करेंगे तो जो हमारी ब्रीथिंग है, ब्रीथिंग भी रिलैक्स हो जाएगी, और रिलैक्स होके हम गाना गुनगुनाने लगते हैं, भले हम गायक हो या नहीं। इस साइंस की जरूरत है, इस विज्ञान की जरूरत है। मैं सरलता की बात कर रहा था। आइंस्टीन का नाम सबने सुना है। आइंस्टीन हमेशा बच्चे को इंस्ट्रक्शन देते रहते हैं, तुम्हें पढ़ना है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आइंस्टीन सारी चीजों को बहुत सरल समझते थे। बच्चे को बोले, बच्चा बोला पापा मार्क्स कैसे आ जाएंगे? बहुत सरल है। एग्जाम कठिन होता है? नहीं, बिल्कुल सरल होता है। जीवन कठिन होता है? बोले बिल्कुल सरल होता है। एक दिन अल्टीमेटली बच्चे ने आके उनसे पूछा, डैड ये बताइए कठिन क्या होता है? मालूम है क्या जवाब दिया उस नोबेल लॉरेट ने? सरल होना कठिन होता है। सरल होना कठिन होता है।
आज मैं क्लास में जाता हूं, क्लास में बच्चों से पूछता हूं कितने लोग टीचर बनना चाहते हैं, एक भी हाथ नहीं उठता है। क्यों? टीचर बनना कठिन होता है। इसलिए नहीं कि जिम्मेदारी होती है, टीचर बनना कठिन होता है। और कठिन व्यक्ति सरल बनके कठिन कार्य को कर सकता है, नहीं कर सकता। अंत में बस 2 मिनट और लूंगा। गांधी जी ने एक मॉडल दिया था टीचिंग के लिए, उस मॉडल को आपको बताना चाहूंगा मैं। टीचर के लिए एक मॉडल था, अपने विचारों को सकारात्मक रखिए, क्योंकि ये विचार आपके शब्द हैं। अपने शब्दों को सकारात्मक रखिए, क्योंकि ये शब्द आपका व्यवहार है। अपने व्यवहार को सकारात्मक रखिए, क्योंकि व्यवहार आपकी आदत है। भाई सभी टीचर ध्यान से सुने, ये व्यवहार आपकी आदत है। अपनी आदत को सकारात्मक रखिए, क्योंकि आदत आपकी मूल्य है। अपने मूल्य को सकारात्मक रखिए, क्योंकि आपका लक्ष्य है। और अगर यह है तो एक शिक्षक, एक किताब, एक पेन, एक बच्चा सारी दुनिया बदल सकता है। टीचिंग क्या है? कभी कभी मैं खुद सोचता हूं टीचिंग क्या है। हम मछली पकड़ते हैं ना, टीचिंग मछली पकड़ने से ज्यादा कुछ भी नहीं है। क्यों? बड़ी मछली के लिए बड़ा चुग्गा देना पड़ता है, छोटी मछली के लिए छोटा चुग्गा देना पड़ता है। ऐसा होता ही नहीं होता है। विद्यार्थी कैसा है इसे पहचानना जरूरी है, इसे पहचानना जरूरी है। और अंत में एक शब्द कहूंगा, इतिहास कहता है कि कल अच्छा था, विज्ञान कहता है कल अच्छा होगा, लेकिन दिल सच्चा और मन अच्छा है तो आज भी अच्छा है और कल भी अच्छा होगा। और मैं अंत में धन्यवाद फिर से देना चाहूंगा विद्यालय प्रशासन को कि मुझे मौका मिला, और ये मौके हमेशा मिलता रहे। बहुत बोलना चाहता हूं, लेकिन वक्त की कमी के कारण मैं ज्यादा समय नहीं लूंगा। धन्यवाद, और उज्जवल भविष्य के सभी शिक्षकों के उज्जवल भविष्य की कामना करता हूं। धन्यवाद। इस प्रकार की वीडियो या साइंटिफिक एक्टिविटीज से अपडेट रहने के लिए इस चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए।